सारी उड़द की दाल है। तो ये भैया सारा पीस चुका है और इसमें मैंने डाला है पिसा हुआ अदरक, लहसुन और मिर्च। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं सॉल्ट। सो दिस इज़ माई फर्स्ट टाइम कि मैं बटुक बना रही हूँ, सो प्लीज़ डोंट जज मी अगर शेप अच्छी नहीं आई तो बटुक बनाने के लिए क्या करते हैं, आपके पाम के एरिया को थोड़ा सा गीला करते हैं और आप अपनी टिप्स को भी, और इधर से थोड़ा सा ये लेके मटीरियल अपने पाम। होती है ये देखिए, डोनट और सिमिलर टू अनियन रिंग्स।